पास 600 रुपीज़ थे। हमने कुछ सोचा कि अच्छा लेके आते हैं। हमने 4 भाई ने पैसे मिलाए थे, तो हमने सोचा कि आज कुछ अच्छा लेके आएंगे। तो हम ये देखें फेरो रोशो का डब्बा लेके आए हैं, जिसके अंदर 1 2 3 4 5 6 7 8 है। और अब हम डिवाइड करने लगे। ये ओपन नहीं हो रही हमसे। आज आप इसका तरीका बताएं, इसको कैसे ओपन करते हैं। गाइस आज हमने सोचा था कि हमारे पास 600 रुपये थे, तो हमने सोचा कि आज हम कुछ अच्छी चीज़ लेके आते थे। हम भाई हमें तरीका पता चल गया था कि इसको ये ऐसे इधर टेप लगी हुई थी। हमने टेप उतारे बिना ही कोशिश कर रहे थे, पर हमने जब टेप उतारी है तो इसको ऐसे खोलते हैं। गाइस हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।